नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ टोरंटो में और आज आया हूँ मैं टोरंटो की बहुत फेमस जगह पे जिसका नाम है डंडा स्क्वायर। आप मेरे पीछे देख सकते हो, ये ईडन सेंटर मॉल है। ये बहुत बड़ा मॉल है, वर्ल्ड का लार्जेस्ट मॉल है। तो मैं दिखाता हूँ आपको आज यहाँ के नज़ारे। आज गिर रही बहुत ज़्यादा स्नोफॉल और सुबह से स्नोस्टॉर्म चल रहा था। और ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। मेरा नाम है यस और मेरे चैनल का नाम है ट्रैवल विद यस। ये देखिए दोस्तों, क्या नज़ारे हैं, वाह वाह, ओहो। और आज हो रही काफ़ी ज़्यादा ठंड। अभी चल रहा है -20 और फील लाइक 30। तो काफ़ी ज़्यादा ठंड हो रही है। ऐसे सुंदर नज़ारे देखने के लिए आप लोग मुझे सपोर्ट कर सकते हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। ये देख, ये है नज़ारे। हो। ठंड है लेकिन मज़ा आ रहा है। मुझे स्नोफॉल बहुत अच्छी लगती है। मेरा ये फेवरेट सीज़न है विंटर का। तो मैं हर विंटर में यहाँ पे आता हूँ और अपनी वीडियो शूट करता हूँ ताकि आप लोग ये नज़ारे देख सकें। तो बने रहे इस वीडियो में लास्ट तक और देखते रहिए यहाँ के सुंदर सुंदर नज़ारे।
पे टोरंटो का काफ़ी फेमस स्पॉट है, इसका नाम है नाथन फिलिप्स। और यहाँ पे काफ़ी सारे प्रोग्राम होते हैं, हर कंट्री के प्रोग्राम होते हैं, जैसे इंडिया के भी होते हैं, फिलीपींस और अपना साउथ अफ्रीका, सब जगह प्रोग्राम होते हैं। और ये भी एक फेमस स्पॉट है टोरंटो का, जो आप मेरे पीछे देख सकते हो। आहा हा हा, क्या नज़ारे हैं, लाजवाब। और अभी गिर रही है फ्रेश स्नोफॉल, अभी स्नोफॉल ज़्यादा हो चुकी है, तो आप लोग देख सकते हो मेरे साथ ये नज़ारे। तो इस वीडियो में बने रहिए ताकि आप ऐसे बेहतरीन नज़ारों का आनंद ले सके। तो दोस्तों अभी आ चुका हूँ मैं कॉलेज स्ट्रीट, और यहाँ पे भी हो रही काफ़ी ज़्यादा स्नोफॉल, जैसे आप देख सकते हैं इस वीडियो के माध्यम से। तो बने रहे इस वीडियो में लास्ट तक और दिखाते हैं आपको आगे के नज़ारे।
और आज हो रही यहाँ पे बहुत ज़्यादा स्नोफॉल। और मैं हूँ अभी टोरंटो की सबसे फेमस जगह पे, सीएन टावर पे, जहाँ पे लाखों लोग हर साल विजिट करते हैं और सीएन टावर को देखते हैं। अभी सीएन टावर का नज़ारा बहुत खूबसूरत हो रखा है और ऐसे नज़ारे देखने के लिए मेरे साथ जुड़े रहिए।